गाइस पुष्पा मूवी तो आपने देखी होगी। ये जो ट्रक है बिहाइंड द सीन संदन की लकड़ियां लेके जा रहे हैं और अल्लू अर्जुन के पीछे पुलिस पड़ जाती है। अब बात करते हैं पुष्पा मूवी में प्रयोग की गई संदन की लकड़ी असली थी या नकली। दरअसल फिल्म में संदन की लकड़ी की जगह कागज का प्रयोग किया गया और उस कागज के ऊपर संदन की लकड़ी के जैसा रंग किया गया था। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और यूनिक जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।